एबे आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षर पाणीपाग जनित एक विशेष सूचना सामना आसी। तेज बर्तमान जहाँ सूचना मिली आगामी 12 घंटे आउ एक लघुचाप सृष्टि होगा नहीं संभावना रही। तेज दक्षिण ओडिशार विभिन्न जिले में प्रबल वर्षार संभावना रही बेले आंचलिक जलवायु केन्द्र पक्षर केउं सब जिला वार्निंग कर वीडियो संपूर्ण अपडेट पाइपर। ता पूर्व वीडियो को लाइक करूँ, चैनल को सब्सक्राइब कर पाखर बेल आइकन को दबाई ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर रखु, जहाँफल लाटेस्ट पाणीपागर सठिक सूचना सर्वप्रथम आम चैनल आप पाइपर। तेज लेट नक चलतु खबर पर नजर पकाइबा। तेज बर्तमान जहाँ सूचना मिली भारत पाणीपाग विभाग सूचना अनुसार आगामी 12 घंटा मध्य उत्तर एवं केंद्रीय बंगोपसागर में आउ एक लघुचाप सृष्टि होगा संभावना होगा जाऊे। सेप्टेम्बर 27 तारिख सुधा संध्या सुधा यह अवपात परिणत होबार संभावना अच्छी एवं 27 तारिख में सकाळे यह दक्षिण ओडिशा और उत्तर आंध्र उपकूल अतिक्रम करिबो बोली जଣାपड़िछि। यार प्रभाव में कोरापुट और मालकानगिरी जिले में अति प्रबल वर्षा नहीं संभावना रही और अन्य दक्षिण ओडिशार जिला मानक प्रबल वर्षा होबार संभावना रही। स्वतंत्र रिलीफ कमिशनर आज वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग मध्य 18टी जिलार नवरंगपुर, कोरापुट, मालकानगिरी, रायगड़ा, गजपति, कलाहांडी, कंधमाल, गंजाम, नयगढ़, पुरी, खोर्धा, जगतसिंहपुर, कटक, खोर्धा, केन्द्रापड़ा, जाजपुर, भद्रक, बालेश्वर एवं नुआपड़ार जिलापाल मानक सहित संभाव्य परिस्थितिर मुकाबला प्रस्तुति संबंध में आलोचना करिसेंते। एही बैठक में जलसंपद विभाग सर्वोच्च जंत्री, भारत पाणीपाग विभाग निर्देशिका OSDMA कार्यवाही निर्देशक तथा स्वतंत्र रिलीफ कमिशनर कार्यालय वरिष्ठ अधिकारी उपस्थिति थिला। सतर्कतामूलक पदक्षेप स्वरूप विशेष भाव में प्रभावित होगा जिलागुड़िक कोरापुट, मालकानगिरी सहित अन्य जिलागुड़िकर जिलापाल मान सहित कर्मक्षेत्र में रही परिस्थिति मुकाबला करने सजग रहा निर्देश देते। ODRF दल को नियोजित करने सहित जेकोसी बन्या परिस्थिति मुकाबला करने ड्रेनेज इंजीनियर अधिकारी मानू जंत्रपाति सहित प्रस्तुत रहा परामर्श देते। परिस्थितिर मुकाबला निमंते प्रशासन संपूर्ण रूपे राज्य सरकार परिस्थिति पर तीक्ष्ण नजर रखिंट। एनिमंते जनसाधारण कौन प्रकार गुजब जगू भयभीत न हो आवश्यक पदक्षेप नेबे बोली कहुई। से अलर्ट रुहतु। तेरे आपण मैंने क्यों जिलूर आम वीडियो को देखुं, आपण अंचल में वर्षार परिमाण केवल रही वीडियो कमेंट बॉक्स में निश्चय कमेंट कर जनातु। तेरे यह आज मुख्य खबर। जब वीडियो आपको भल लगी था वीडियो को लाइक करूँ, सांगसाथी मान सहित वीडियो को अधिक मात्रा व्हाट्सएप जरिए शेयर करूँ। जदि आम चैनल आप प्रथम थर पर चैनल आप वीडियो देखुं चैनल टी सब्सक्राइब कर पाखर बेल आइकन को दबाई ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर रखु, जहाँफल लाटेस्ट पाणीपागर सठिक सूचना सर्वप्रथम आम चैनल आप पाइपर। ब्यूरो रिपोर्ट, स्वागत ओडिशा।